हेलो गाइस, आज मैंने मीशो से ऑर्डर किया है एक ट्राउज़र। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। कितना बंद करके रखा है यार, कितना। ये मिल गया, ये रहा। गैस करो मैंने क्या मंगाया है। ब्लैक कलर का ट्राउज़र। मुझे इसकी क्वालिटी बाकी सब बहुत अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। देखिए फिटिंग एकदम